अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। अच्छा जी, आज मुझे ये पार्सल मिला है और मैंने अपने सैलून के लिए कुछ शॉपिंग की है सैलून स्टूडियो वालों से। प्रोफेशनल स्ट्रेटनर और क्रिम्पर और हेयर ड्रायर मैंने बाय किया है सैलून स्टूडियो वालों की। अक्सर मैंने चीज़ें मेरे सैलून पे हैं और मैं यूज़ कर रही हूँ, माशाल्लाह से बहुत अच्छी हैं। उम्मीद करती हूँ ये भी इंशाल्लाह अच्छा होगा सब। और इनके रिव्यूज़ तो ख़ैर फिर जब मैं बाद में यूज़ करूँगी वो मैं फिर आपके साथ साथ शेयर करूँगी। माशाल्लाह इनकी पैकिंग बड़ी ज़बरदस्त है, बहुत अच्छा सा इन्होंने पैक किया हुआ है।